भाई आज मैं आप लोगों को बताता हूँ 3 ऐसे साइलेंट ट्रैक्टर जिनका कोई तोड़ नहीं। और अगर आप लोग कहोगे तो अपन उनका वाइब्रेशन टेस्ट भी कर लेंगे दूसरे ट्रैक्टरों के कंपैरिजन के साथ ही। कमेंट सेक्शन खोला है, बता सकते हो। तो चलो शुरू करते हैं। नंबर 3 पे आता है भाई जॉन डियर कंपनी। आप लोग कह रहे हो भाई जॉन डियर भी आवाज करता है, लेकिन भाई और कंपनियों के मुकाबले बढ़िया है। नंबर 2 पे आती है भाई सोलिस। आप लोग कह रहे हो भाई नया ट्रैक्टर है, नया ब्रांड है और आप लोग इसी को बोल रहे हो। भाई ट्रैक्टर साइलेंट है एक तरीके से, लेकिन फर्स्ट वाले जितना तो कोई सा नहीं है। और वो है, लेकिन उससे पहले अगर शिव जी के सच्चे भक्त हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में दिल से जय श्री महाकाल लिख दो। हम लोग सुनाते हैं जय श्री राम भी लिख दें। और भाई कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, जरूर बता देना लॉन्ग वीडियो डालनी है या नहीं डालनी। और भाई फर्स्ट है वन एंड ओनली जापानीज ब्रांड कुबोटा।